दोस्तों नमस्कार। आज हम जन कल्याण के लिए खांसी से तुरंत राहत देने वाला एक बहुत ही सरल घरेलू उपाय बताएंगे। जिन लोगों का खांसते खांसते चेहरा लाल हो जाता है उनके लिए ये घरेलू नुस्खा बहुत ही काम का है। तुरंत खांसी ठीक करने के लिए अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा चिमटे से पकड़कर आग पर भून लें और इस अदरक के टुकड़े को हल्दी पाउडर में डाल दें। हल्दी अदरक के टुकड़े से चिपक जाएगी। फिर इस हल्दी चिपके हुए अदरक के टुकड़े को मुंह में रखकर चूसने मात्र से तुरंत खांसी बंद हो जाती है। खांसी का ये रामबाण घरेलू उपाय है, इसको जरूर आजमा कर देखें। हरिओम तत्सत।